नमस्कार दोस्तों, संपूर्ण स्वास्थ्य में एक बार आप लोगों का फिर स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों ने एक कहावत सुनी होगी, रोग का घर खांसी। खांसी वैसे तो एक सामान्य सी बीमारी लगती है, परंतु यदि यह चिकित्सा करने पर भी ठीक न हो तो यह किसी अन्य बीमारी का लक्षण हो सकती है। आयुर्वेद में खांसी को कास कहा जाता है। कास का मतलब जब वायु तेज गति से कंठ द्वारा बाहर निकलती है और कर्कश आवाज करती है तो इस प्रक्रिया को हम कास कहते हैं। इसी के कारणों के बारे में आयुर्वेद ग्रंथ सुश्रुत संहिता में विस्तृत रूप में बताया गया है। इसमें मुख, नाक, गले आदि में धुआं, धूल पहुंचने से, वायु द्वारा प्रेरित होकर आमाशय के रस के मुख की ओर आने से, अधिक व्यायाम करने से, रूखा अन्न खाने से, श्वास नली में बाहरी तत्व पहुंच जाने से, अधारणीय वेगों जैसे छींक आदि को रोकने से, दूषित प्राण वायु उदान वायु के साथ मिलकर फूटे हुए कांसे के बर्तन के समान ध्वनि करता हुआ कफ पित्त आदि दोष सहित सहसा ही मुंह से वेगपूर्ण निकलता है। इस स्थिति को विद्वानों ने कास कहा है। आयुर्वेद के अनुसार कास 5 प्रकार की होती है: वातज, पित्तज, कफज, क्षतज और क्षयज। इन सभी के बारे में कुछ जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले वातज। वात प्रकोप के कारण उत्पन्न हुई खांसी में कफ सूख जाता है। कफ न निकल पाने के कारण खांसी लगातार वेग के साथ चलती रहती है। जरा सा भी कफ निकल जाए तो राहत महसूस होती है। चरक चिकित्सा शास्त्र के अनुसार इसे सूखी खांसी कहते हैं। इससे पेट, पसली, आंतों, छाती, कनपटी आदि में दर्द होने लगता है। इसके बाद पित्तज। पित्त प्रकोप से उत्पन्न हुई खांसी में कफ पीला और कड़वा निकलता है। खांसते खांसते उल्टी भी हो जाती है। उल्टी में कफ निकल जाने से मरीज को चैन मिलता है। चरक संहिता के अनुसार वमन में पीला व कड़वा पित्त निकलता है। मुंह से गर्म हवा निकलती है। गले और छाती में जलन होती है। मुंह सूखने लगता है। अधिक प्यास लगती है। शरीर में दाह होना आदि इसके मुख्य लक्षण होते हैं। पित्तज खांसी में भी रोगी को जोर की आवाज करता हुआ कफ न निकलने तक लगातार खांसी होती रहती है। इसके बाद कफज। कफ प्रकोप के कारण उत्पन्न हुई खांसी में कफ बहुत सरलता से निकल जाता है, इसलिए खांसी बार बार या लगातार नहीं चलती। चरक संहिता के अनुसार कफज खांसी में रोगी का गला और मुख बार बार कफ से भर आते हैं। सर में और शरीर में भारीपन रहता है, आलस रहता है, सर बदन में दर्द रहता है, भोजन में अरुचि आदि लक्षण प्रकट होते हैं। इसके बाद क्षतज। चरक संहिता के अनुसार अत्यधिक भोग विलास करने से, भारी बोझ उठाने से, बहुत अधिक व्यायाम करने से, बलपूर्वक किसी कार्य को करने से व्यक्ति के उर प्रदेश में क्षत अर्थात घाव हो जाते हैं और कुपित वायु खांसी उत्पन्न करती है। इसके बाद अंत में क्षयज। यह सबसे ज्यादा गंभीर और कष्ट साध्य और घातक होती है। चरक संहिता में कहा गया है कि विषम एवं अपत्य आहार करना, अत्यंत भोग विलास करना, वेगों को रोकना, घृणा एवं शोक के प्रभाव से जठराग्नि का मंद हो जाना, फलस्वरूप कुपित दोष द्वारा शरीर में क्षय उत्पन्न होने लगता है। यह क्षयज खांसी पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस की प्रारंभिक अवस्था होती है, अतः इसकी चिकित्सा में विलंब या लापरवाही नहीं करनी चाहिए। हालांकि साधारण खांसी की भी अपेक्षा हानिकारक होती है। इसके बाद आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के अनुसार श्वास नली के ऊपरी भाग में या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन जैसे टॉन्सिलाइटिस, लेरिंजाइटिस, फेरिंजाइटिस या ट्रेकियाइटिस आदि होने पर खांसी उत्पन्न होती है। इसके अलावा श्वसन संस्थान के निचले भाग में या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन जैसे श्वास नली या ब्रोंकस में ब्रोंकाइटिस या श्वास नली में सूजन आना या ब्रोंकिएक्टिस होने पर खांसी उत्पन्न होती है। फेफड़ों के रोग या पल्मोनरी इन्फेक्शन जैसे ट्यूबरकुलोसिस, निमोनिया, ट्रॉपिकल स्नोफिलिया आदि में भी खांसी उत्पन्न होती है। प्लूरा के रोग जैसे प्लूरेसी या एम्फाइजिमा या प्लूराइटिस में भी खांसी उत्पन्न हो सकती है। इसके अलावा एलर्जी के कारण भी खांसी उत्पन्न होती है। आधुनिक मतानुसार खांसी सूखी या ड्राई और गीली या बलगम वाली होती है। सूखी खांसी एक्यूट ब्रोंकाइटिस, फेरिंजाइटिस, प्लूरेसी, साइनोसाइटिस, टॉन्सिलाइटिस और टीबी की प्रारंभिक अवस्था में उत्पन्न होती है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकिएक्टिस और ट्यूबरकुलोसिस की बड़ी अवस्था में गीली खांसी आती है। यदि फेफड़ों में घाव या सड़न हो तो कफ दुर्गंध युक्त आता है। मित्रों, अब खांसी के लिए कुछ आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ
यद्यपि खांसी होने पर अपने चिकित्सक की राय अवश्य लेनी चाहिए एवं खून, बलगम की जांच तथा चेस्ट एक्सरे आदि करवाने के बाद ही उचित चिकित्सा करनी चाहिए। सूखी खांसी में 2 कप पानी में आधा चम्मच मुलैठी का चूर्ण डालकर उबाल लें। जब पानी आधा कप बचे तो छान लें और ठंडा करके सोते समय पिएं। इसके अलावा तालिस आदि चूर्ण आधा चम्मच देशी घी और 1.5 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम चाटें। इसके बाद बलगम वाली खांसी के लिए गिलोय, पीपल एवं कंटकारी समभाग जौ कुट करके रख लें। 1 गिलास पानी में 3 चम्मच ये जौ को चूर्ण डालकर उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो पूरी तरह से ठंडा करके 1-2 चम्मच शहद डाल दें। इसे दिन में 2 बार सुबह शाम पीना चाहिए। खदिरादी वटी 1-1 गोली दिन में 3-4 बार चूसें। खांसी 10-12 दिन या 15 दिन पुरानी हो तो लक्ष्मी विलास रस 10 ग्राम, चंद्रामृत रस 10 ग्राम, अबरख भस्म 100 पुटी 1 ग्राम, शंख भस्म 2 ग्राम एवं सितोपलादी चूर्ण 50 ग्राम ले लें। इनकी 30 पुड़ियां बना लें। 1-1 पुड़िया सुबह शाम वासावले में मिलाकर चाट लें। दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।